एंटीलोच कोकेबर्टी। दोस्तों ये अक्सर दोस्तों ये कोकेबर्टी नाम के इनसे मिलते जुलते इंसेक्ट के रूप में गलत पहचान का शिकार भी होते हैं, जबकि ये फसलों को नुकसान पहुंचाने वाले कीटों को खाते हैं और ये दक्षिणी एशिया और दक्षिणी पूर्वी एशिया में पाए जाते हैं। देखिए, जैसे इसको किसी ने जैसे कलर के डिब्बे में डुबो के ताज़ा ताज़ा जैसे निकाला हो, कितना चमकीला है और कितना खूबसूरत है। ये ब्लैक और रेड कलर में ही होते हैं। इनसे मिलते जुलते कई इंसेक्ट्स हैं।